एक दिन एक बेचारा बैल अपने घर लौट रहा था, लेकिन अचानक उसका पैर फिसल गया और वह एक गहरे कुएं में गिर पड़ा। कुएं में गिरते ही वहां मौजूद कॉकरोच जैसे कीड़े उस पर हमला करने लगे और उसे काटने लगे। ये सब देख उसके मालिक ने तुरंत रेस्क्यू टीम को बुलाया। लेकिन वीडियो देखने से पहले अगर आप अपने पापा से सच्चा प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक देना और चैनल को सब्सक्राइब करना। जाते जाते कमेंट में लव यू पापा लिख देना ताकि दुनिया को पता चले कि आपके लिए आपके पापा कितने खास हैं। सौभाग्य से समय रहते ही उसका मालिक वहां पहुंच गया और उसकी जान बचा ली।